ब्रीद इन, ब्रीद आउट। चोटी, चोटी चाहे कोई भी हो, चाहे हिमालय की चोटी हो या लीनिंग टावर ऑफ पीसा की चोटी हो या बुर्ज खलीफा की चोटी हो, चोटी हमेशा अपना महत्व अलग रखती है। यही जो है मैंने चोटी का जो वर्टिब्रा है उसको एडजस्ट करा है। हमारी जो स्पाइन है, सबसे पहला वर्टिब्रा, सबसे ऊपर जो वर्टिब्रा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्टिब्रा है जो कि बहुत सारी चीज़ें अलाइंड रखता है। टैग समवन जिसे नेक में पेन हो,